हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करते हैं चुई मुई के पौधे के बारे में। चुई मुई का पौधे का और भी नाम है, इसको लाजवंती और कई बहुत सारे नाम हैं इसके, पर लाजवंती चुई मुई इस पौधे को इसलिए कहते हैं क्योंकि इस पौधे में एक अलग ही गुण है। इसको अगर ज़रा सा टच कर दें तो इसके पत्ते आपस में चिपट जाते हैं और फिर थोड़ी देर छोड़ दें, हट जाएं, तो फिर वो ऐसे फैल जाता है। फिर टच करें या तेज़ हवा चले तो आपस में चिपट जाता है। इसीलिए इसको चुई मुई बोलते हैं, लाजवंती बोलते हैं, क्योंकि ये लजाता है। जैसे लाज आती हो पौधे को, ऐसे मतलब इसमें गुण है। और बच्चे इससे बहुत खेलते हैं। बच्चे में हम भी खेलते थे। तो इसका चमत्कारिक गुणों के बारे में जाने दोस्तों। इसको किसी को अगर खांसी होता हो बहुत और ठीक ना होता हो तो इसको जड़ को गले में खाली पहन लेने मात्र से खांसी ठीक हो जाता है दोस्तों। और किसी को पेशाब में दिक्कत होता हो, मूत्र रोग हो, तो इसका पत्ती, डंडी, जड़ का काढ़ा बनाकर पीने से मूत्र रोग में फ़ायदा होता है दोस्तों। और किसी को नाक से खून आता हो अथवा नाक के अंदर एक खड़ापन आ गया हो, टाइट हो जाता है, अंदर घाव सी बन जाती है, तो इसके रस को निकाल के और हल्का सा गर्म करके और फिर ठंडा कर लें और फिर नाक के अंदर अगर डालें तो नाक से खून आना और नाक में जो इन्फेक्शन है वो ठीक हो जाता है दोस्तों। किसी को गांठ बन गया हो स्तन में, पेट में अथवा और कहीं, तो इसका जड़ का पाउडर बनाकर और लेपन करें तो ठीक हो जाता है दोस्तों। तो नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में इतनी जानकारी। धन्यवाद।